गैर मामूली गर्मी और बारिशें दुनिया के लिए कितनी खतरनाक। इस वक्त दुनिया को गैर मामूली गर्मी और तूफानी बारिशें दरपेश है, जो मौसमियाती तब्दीली के हवाले से कुर्रे अर्ज़ के लिए खतरनाक इशारा है। सऊदीया से लेकर बरतानिया तक इस वक्त हर खिते में मौसम तेज़ी से अपना रंग बदल रहा है। मामूल से ज़्यादा बारिश और गर्मी हर मुल्क पर ख़तरनाक असरात मुरतब किए हैं। हालिया खबरों के मुताबिक श्रीलंका में बारिश, सैलाब और लैंड स्लाइडिंग से 15 अफराद हलाक हो चुके हैं, जबकि हज़ारों मुतासिर हुए। मुल्की ज़रा इब्लाग ने बताया कि कोलंबो समेत श्रीलंका के 7 अजला को सैलाबी सूरत हाल का सामना है, जहां 19,000 के करीब लोग इस सूरत हाल से मुतासिर हुए हैं।